क्या आपने कभी सोचा है कि पायलट्स जेट को पानी के जहाज के छोटे से रनवे पर कैसे लैंड कर देते हैं? दरअसल पायलट्स के लिए जेट को एयरक्राफ्ट कैरियर के सिर्फ 500 फीट लंबे रनवे पर लैंड करना बहुत मुश्किल होता है। इसके लिए रनवे पर स्टील वायर की ये 4 लाइन बिछाई जाती हैं और जेट में एक टेल हुक होता है। तो पायलट को इस टेल हुक को स्टील वायर्स में फंसाना होता है, जिससे जेट रुक जाता है। लेकिन आपने एक चीज नोटिस नहीं की होगी, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हो, जब भी पायलट जेट को शिप पर लैंड करता है तो वो स्पीड कम करने के बजाय उल्टा स्पीड बढ़ा देता है। पायलट्स ऐसा इसलिए करते हैं ताकि अगर वो हुक स्टील वायर में नहीं फंसा तो प्लेन को दोबारा उड़ाया जा सके, क्योंकि अगर स्लो स्पीड होगी तो जेट तो सीधा पानी में चला जाएगा।